हाँ तो भैया कोई आखिरी ख्वाहिश है तो तुम बोल सकते हो। बिल्कुल नहीं। आज से 2 या 3 साल बाद मेरे बेटे को ज़ेनिन खानदान को बेचा जाएगा। उसे बचा सकते हो तो बचा लो। सुनो लड़के, तुम्हारा नाम क्या है? तुम्हारा नाम ज़ेनिन नहीं है क्या? चलो अच्छी बात है।